यहाँ पे बिजली कड़क गई है, कितना तेज आवाज़ आ रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं। देख तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना पानी बरस रहा है और बिजली कड़क रही है। और जैसे कि आप देख सकते हो पानी कितना पूरा भरा हुआ है। ये देखिए, ये मुंबई का बारिश है। ये मुंबई का बारिश है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये देखिए, अभी हम दिखा रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हो। अब हम आगे जाएंगे, देखिए सकते हो कितना दूर तक बारिश हो रही है।